बिल्कुल कंप्लीट। मुकम्मल कोर आपको वादा किया आपसे कि आपको मुकम्मल कोर रिवाइंड करके दिखाई जाएगी, इसका कुलिया भी बताया जाएगा। ये तार नंबर 34 का। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर, मैं हूं मोहम्मद अवैस और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक मोटर रिपेयर 007। आज की इस वीडियो में आपको सीलिंग फ़ैन रिवाइंडिंग करने का मुकम्मल तरीकाकार बताया जाएगा। ये जनाब हमारे पास कोर है 36 स्लॉट और जनाब इसकी मुकम्मल डिटेल आपको दी जाएगी, तार नंबर बताया जाएगा और बहुत ही आला क्वालिटी का कुलिया आपको बताया जाएगा, जिससे तार बहुत कम लगती है और फ़ैन की स्पीड बहुत ज़्यादा आती है। जी तो देर किए बिना चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना है, बेल के बटन को प्रेस कर देना है। वीडियो को देर किए बिना शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक देखना है आपने। जी मेरे प्यारे व्यूवर, हम आ चुके हैं अपनी रिवाइंडिंग मशीन के पास। ये चेक करें, रिवाइंडिंग मशीन का कवर उतार लेते हैं जनाब, कोर को रख देते हैं फ़िलहाल के लिए इसके ऊपर। और ये हमने ऊपर कवर दिया हुआ है कि बारिश या पानी वगैरह ना मशीन में पड़ सके। ये चेक करें जनाब, कवर को देते हैं हम उतार। ये जनाब है सीलिंग फ़ैन रिवाइंडिंग मशीन हमारी पड़ी हुई जनाब। तो देर किए बिना तार लेके आता हूँ मैं, तार को लगाते हैं। वीडियो को आपने एंड तक देखना है। तार लेके आता हूँ जिस तार से ये कोर हमने रिवाइंड करनी है। ये चेक करें जनाब, रोल हमारा तार का पड़ा हुआ है। जी तो मेरे प्यारे व्यूवर, ये चेक कर लें, हमारे पास तार नंबर है। इस पे आपको साथ साथ नंबर भी बताता चलूँ। तार नंबर है जनाब 34 और 33। आपने 34 नंबर और 33 नंबर के साथ कम ही कारीगर होंगे जो फ़ैन रिवाइंड करते हैं 33 नंबर और 34 नंबर के साथ, क्योंकि ये तार नंबर बहुत ज़्यादा बारीक होती है और कारीगर हजरात समझते हैं, इलेक्ट्रिशियन भाई मेरे समझते हैं कि इससे स्पीड नहीं आती, स्पीड बहुत कम आती है। लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। आपको मशीन के ऊपर टर्ने भी सिलेक्ट करके मुकम्मल डिटेल देता हूँ, मुकम्मल रिवाइंड करके कोर आपको चेक करवाता हूँ। फ़ैन चला के भी दिखाया जाएगा आपको। आपने फिर देखना है जनाब कि स्पीड अच्छी आई या नहीं आई है। हम आ चुके हैं अपने वाइंडिंग मशीन के पास जनाब। ये चेक करें मेरे प्यारे दोस्तों। अब थोड़ी देर के लिए मुझे वीडियो करनी पड़ेगी ब्रेक, क्योंकि यहाँ पे गर्मी है बहुत ज़्यादा और मैंने जनाब लगानी है इसके पीछे तार। आपने वीडियो को एंड तक देखना है, आपको मुकम्मल डिटेल दूंगा इंशाल्लाह। वीडियो की आपने साथ रहना है। जी तो व्यूवर, ये चेक करें जनाब, फर्मा भी मैंने इसका लगा दिया है। ये चेक करें जनाब, तार नंबर भी मैंने 34 जो नीचे डालनी थी वो लगा दिया है। इसको एडजस्ट कर लिया। आपको थोड़ी सी मालूमात और देता चलूँ जनाब। ये आपने इधर करके ये जो इसके चप्पू होते हैं जनाब, इन चप्पुओं की बिल्कुल फ़ेस टू फेस सेटिंग बनानी होती है। ये चेक करें जनाब, इस तरह आपको मुकम्मल सेटिंग करके चला। जी व्यूवर, सेटिंग हमारी हो चुकी है टोटल कंप्लीट। ये चेक करें, अब आपने फोकस करना है इसकी टर्नों पर। ये कोर मैंने बिल्कुल एडजस्ट कर दी है, मशीन बिल्कुल रेडी हो चुकी है चलने के लिए। ये चेक करें जनाब, अब आपने टर्नों पे करना है फोकस बहुत ज़्यादा। ये चेक करें जनाब, ये इसका काउंटर मीटर है। इसको फ़िलहाल हम करते हैं ऑन, बिस्मिल्लाह करके। बिस्मिल्लाह, मशीन हमारी हो चुकी है ऑन। फ़िलहाल मीटर हमारा खड़ा हुआ बिल्कुल ज़ीरो पे। ये चेक करें जनाब, हमारी मशीन का मुकम्मल पैनल ऑन हो चुका है। नीचे हमने 34 नंबर की टर्नें डाल देनी है जनाब 700। ये चेक करें जनाब 420, आपको शायद नज़र आ रहा हो या नहीं। ये चेक करें 400, 500, 600 और ये 700। मुकम्मल हमने 700 टर्न डाल देनी है इसका। ये चेक करें 700 पे हमारी सिलेक्ट हो चुकी है। अब हम बिस्मिल्लाह करके इस मशीन को करते हैं ऑन और सेट आपको डाल के चेक करवाते हैं। ये चेक करें मेरे प्यारे व्यूवर्स। और हाँ, जो भी कोई मेरा व्यूवर्स मेरे फार्मूला दिया के मुताबिक अपना फ़ाइन रिवाइंड करे, अगर उसका कोई नुकसान होगा तो उसका नुकसान मैं दूंगा जनाब। तार नंबर 33 और तार नंबर 34 का इसमें इस्तेमाल किया जा रहा है। इंशाल्लाह आपको मुकम्मल करके कोड चेक करवाता हूँ। आपने वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को लाजिम देखना है। जी तो बिस्मिल्लाह करते हैं मेरे प्यारे व्यूवर्स। मैं मशीन को करने लगा हूँ, चलाने लगा हूँ जनाब। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तवक्कल तो अल्लाह, या अल्लाह खैर। ये चेक करें जनाब, ये स्टार्ट का बटन है। मशीन को मैंने कर दिया जनाब स्टार्ट। हमारी मीटर पे भी टर्नें चलनी होगी हैं शुरू। ये चेक करें बिस्मिल्लाह, आपको मुकम्मल दिखाया जाएगा जनाब। ये हमारी टर्नें डाल रही है, रिवाइंडिंग मशीन हमारी चल रही है अब फिलहाल। ये चेक करें जनाब, छः 600 टर्न हो चुकी है जनाब हमारी। तो मीटर के करीब आपको ले जाइए। ये चेक करें जनाब, 700 टर्न पे हमारी मशीन हो चुकी है ठीक। अब आपको ये मैं निकाल के दिखा देता हूँ जनाब, बिस्मिल्लाह। ये चेक करें, हाँ जी, ये जनाब चेक करें सेट कितना खूबसूरती के साथ इस मशीन ने डाल दिया है। अगला सेट जनाब हम डालते हैं बिस्मिल्लाह करके। इस तरह करके हमने इसको एडजस्ट करना होता है। ये चेक करें मेरे प्यारे व्यूवर्स, बिस्मिल्लाह करते हैं। ये हमारा पीछे लॉक होता है, इससे हमने लॉक कर देनी होती है। मशीन को हमने उसी साइड पे चलाना है। स्टेप को किया हमने चेंज, बिस्मिल्लाह।
जी मेरे प्यारे व्यूवर्स, हमारा दूसरा सेट होने लगा है शुरू। ये चेक करें जनाब, हमारा मीटर भी साथ साथ चल रहा है। इसको हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह। ये हमने जनाब स्टार्ट कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा सेट हमारा डलने लग गया है। ये हमारा हो चुका है दूसरा सेट भी कंप्लीट। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को ज़रूर प्रेस किया करें। इसको हम पीछे निकाल के आपको दिखाते हैं जनाब। ये इस तरह हमने निकाला है। ये चेक करें जनाब, हमारे दो सेट बिल्कुल ओके हो चुके हैं और बहुत ही खूबसूरती के साथ ये मशीन ने डाल दी हैं। ये चेक करें। इसका अब बिस्मिल्लाह करके तीसरा सेट शुरू करते हैं जनाब। ये तीसरे पे हमने लगा दिया है, इस लॉक को कर दिया है हैंडल से लॉक। ये ऐसे करके जनाब हमने अब तीसरा भी अल्हम्दुलिल्लाह डाल देना है जनाब इस तरह। जी तो प्यारे व्यूअर, तीसरे सेट की तैयारी इंशाल्लाह तीसरा सेट डालने लगा हूँ जनाब। बिस्मिल्लाह। इसका स्टेप करते हैं इधर से चेंज, इसको स्टार्ट कर देते हैं। ये हमारा तीसरा सेट शुरू कर दिया मशीन ने। जी तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको मुकम्मल वीडियो देता हूँ जनाब। आप दोस्तों का भी हक बनता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को प्रेस करें ताकि तमाम टेक्निकल और रिमाइंडिंग की वीडियो आपको जल्द और बासानी मिलती रहे। जनाब हमारा तीसरा सेट कम्प्लीट होने की तरफ जा रहा है। जी मेरे प्यारे व्यूअर्स, हमारे ये चेक करें 3 सेट हो चुके हैं। इस्तेमाल किया जा रहा है इसमें और नीचे जो टर्ने हैं 34 नंबर की 700, ऊपर तार नंबर 33 की टर्ने आपने डालनी है जनाब 400 और 700 टर्नों से आप पंखा वाइंड करें। 36 स्लॉट जो होता है इंशाल्लाह आपकी स्पीड भी आएगी। आपको मुकम्मल करके दिखाता हूँ वीडियो को आपने एंड तक देखें। जी मेरे प्यारे व्यूअर्स, और हमारी कंप्लीट होने की तरफ जा रही है। 5 सेट डाल दिए हमने, अब लास्ट सेट हमने लगा दिया है। ये चेक करें आपकी नज़रों के सामने। बिस्मिल्लाह करके इसको करते हैं अब स्टार्ट। ये लास्ट सेट है हमारा, नीचे वाली जो रिवाइंडिंग है हमारी ये कंप्लीट होने की तरफ जा रही है। ये चेक करें लास्ट सेट हमारा शुरू हो चुका है इंशाअल्लाह, अल्लाह खैर करेगी और हमारी बिल्कुल कंप्लीट होने की तरफ जा रही है जनाब। ये चेक करें मेरे प्यारे व्यूअर्स, लास्ट सेट है। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। चेक करें जनाब। जी तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये हमारी मशीन हो चुकी है ट्रिप और हमारी हो चुकी है बिल्कुल फाइनल। अब तार को हम जो है अपने मुंह की मदद से काट लेंगे। ये चेक करें मेरे प्यारे व्यूअर्स, हमारी कोर कितनी खूबसूरती से ये चेक करें कंप्लीट हो चुकी है जनाब। मेरे प्यारे व्यूअर्स ये देखें, नीचे वाले सेट हमने बिल्कुल फाइनल कर लिए हैं। ना कोई जोड़ आया इसमें, ना कोई कुछ आया है। बहुत ही खूबसूरती से ये हो चुकी है। अब इसको हम तैयारी देते हैं और आपको ऊपर वाला जो सेट है, ऊपर वाले जो सेट हैं वो डाल के चेक करवाते हैं। वीडियो को आपने एंड कर देते। जी मेरे व्यूवर, ये चेक करें जो कोर मैंने रिवाइंड की थी, इसको अब ये बरियाँ लगा के फाइनल कर रहा हूँ। ये चेक करें जनाब, कितनी खूबसूरती से ये सारा काम हो रहा है। ये इस तरह आपने बरी को काट लेना है और ये इसके अंदर लगा देनी है। आपको एक मैं लगा के चेक करवाता हूँ। ये चेक करें जनाब मेरे प्यारे व्यूवर, इस तरह करके ये पूरे फाइनल होती हैं। इतनी मेहनत होती है रिवाइंडिंग पे। लोग तो ऐसे ही क्या देते हैं कि ये काम बड़ा आसान होता है। ये चेक करें जनाब।
हमारी हो चुकी है बिल्कुल कंप्लीट। इसकी बरियाँ हमने लगा ली हैं। ये एंड पे इसके 2 सिरे जो हैं ये बच चुके हैं जनाब। ये चेक करेंगे इतनी अच्छे तरीके से ये हमने बिल्कुल कंप्लीट कर लिए। अब जनाब इसके ऊपर जो पेपर लगाने हैं जल्दी से हम ये लगा लेते हैं जनाब। आपने ये पेपर होता है इससे साइज बना के लगा के मुकम्मल आपको कोर इंशाल्लाह करके दिखाऊँगा। जी मेरे प्यारे व्यूअर ये चेक करें हमने कोर को पेपर मुकम्मल लगा लिया। ऊपर वाले कोर हमने ऊपर से भी फाइनल कर लिया है। अब इसका ऊपर वाला फर्मा जो है वो लगाते हैं जनाब। ये ऊपर वाला फर्मा भी इसे बोला जाता है और डाई भी बोला जाता है। ये आपने इस तरह रख के डाई की एडजस्ट चेक कर लेनी होती है इस तरह के हमारा सेट जो है वो बिल्कुल एक्यूरेट जगह पे आए, एक्यूरेट पड़े। मुकम्मल डिटेल आपको देता हूँ जनाब। तार भी लगा लेता हूँ। अब मैंने 33 नंबर तार लगानी है। 33 नंबर के ऊपर कोयल डालने हैं। फर्मा शर्मा लगा के मुकम्मल वीडियो इंशाल्लाह आपको दी जाएगी। जी मेरे प्यारे व्यूअर्स ये चेक करें हमने तार नंबर चेंज कर लिया हुआ है। ये ऊपर हम 3 सेट डाल चुके हैं। मैंने कहा कि टाइम बहुत ज़्यादा वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है। नीचे तार नंबर 34 का इस्तेमाल किया गया, ऊपर तार नंबर 33 का इस्तेमाल किया जा रहा है। बिस्मिल्लाह करते हैं। अब फिर मशीन को आपकी नज़रों के सामने स्टार्ट करते हैं जनाब। बिस्मिल्लाह ये स्टार्ट का बटन है जनाब। मशीन को हमने स्टार्ट कर दिया। मशीन में हमारी ने कोयल डालने शुरू कर दिया है बहुत ईजी तरीक़ाकार से। ये चेक करें मेरे प्यारे व्यूअर्स आपको कोर फाइनल करके इसी स्पोर्ट पर बुला के चेक करवा देते हैं इंशाल्लाह। वीडियो बहुत अच्छी है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल के बटन को प्रेस कर लेना है। ये चेक करें जनाब हमारे 4 सेट हो चुके हैं बिल्कुल कंप्लीट। ये चेक करें कितनी खूबसूरती से ये सेट डाल रही है मशीन। जी मेरे प्यारे व्यूअर ये चेक करें कोर हमारी बिल्कुल कंप्लीट होने की तरफ जा रही है। लास्ट सेट हमारा रह चुका है जनाब। तो मैंने कहा आप दोस्तों को अब लास्ट में हमारी वीडियो हमारी कंप्लीट होने की तरफ जा रही है। आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के बटन को प्रेस कर लें ताकि तमाम टेक्निकल की वीडियो आपको जल्द और आसानी से मिलती रहें। ये जनाब हमारा लास्ट सेट शुरू हो चुका है बिस्मिल्लाह करके भी। अब आपकी नज़रों के सामने ये लास्ट सेट डालेंगे। इसको करते हैं आप स्टार्ट। बिस्मिल्लाह स्टार्ट कर दिया मशीन जनाब। मशीन ने लास्ट वाला सेट डालना शुरू कर दिया जनाब। ये क्या करें और हमारी बिल्कुल कंप्लीट होने की तरफ जा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक करें जनाब कोर हमारी हो चुकी है बिल्कुल फाइनल। तो ये चेक करें सर हमारी कोर हो चुकी है बिल्कुल कंप्लीट। अब हम इसको काट लेते हैं जनाब। बिस्मिल्लाह करके मशीन को कर देते हैं हम ऑफ़। मशीन को ऑफ़ कर दिया है। फ़ैन की तार निकाल देते हैं, फ़ैन को कर देते हैं बंद, लाइट्स को कर देते हैं ऑफ़। और ये कोर जनाब हम उठा के ले चलते हैं बाहर जिधर हमने फाइनल कर दी। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा मौसम बना हुआ है बाहर। ये चेक करें कोर हमारी कंप्लीट हो चुकी है। गर्मी भी बहुत ज़्यादा है इस वजह से जनाब बड़ी परेशानी बनी हुई है। ये चेक करें मेरे प्यारे व्यूअर बाहर का मौसम चेक करें जनाब। मौसम को चेक करें, मौसम बहुत ही प्यारा बन रहा है। तो इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल इलेक्ट्रिक मोटर रिपेयर 007 इसको सब्सक्राइब लाजमी कर लिया करें, बेल के बटन को प्रेस कर लिया करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें। हमारी आज की वीडियो, आज का व्लॉग आपको कैसा लगा आपने ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, अच्छी वीडियो में। उस टाइम तक दीजिए अपने प्यारे दोस्त मोहम्मद अवैस खान को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफिज़।